Hi guys, welcome to C2C Mentors. My name is Ketan. This video is about VARC booster workshop. मुझे बहुत सारे बच्चों ने कहा था कि सर अगर आप ये अक्टूबर में लॉन्च करते हो तो बेटर होगा because then we have round about 60 days, 55-60 days to kind of prepare for VRC. So we started this from last year and we've been getting an amazing feedback. Now what we intend to do यहाँ पे ये पूरा का पूरा वर्कशॉप का शेड्यूल है. Let me explain you step by step and थोड़ा बहुत आपका पढ़ाई का भी आपका रूटीन यहाँ पे आपको पता चलेगा. Number one, I will be covering VA, which is verbal ability plus reading comprehension, both the things, right? And while we do so, right, we will keep in mind the new pattern of CAT, जहाँ पे एक questions reduce होने वाले हैं. At that when you talk about I am Ahmedabad has a sort of a defined way to kind of put verbal ability and reading comprehension in place. So there are certain things about RC which we can definitely expect I am Ahmedabad to work upon. So ये चीजें भी हम consider करने वाले हैं. So we start with this program from today. ये थोड़ा हाइब्रिड लेवल पे चलेगा. अब हाइब्रिड का क्या मीनिंग है मैं आपको डिटेल्स में इसका पूरा एक्सप्लेनेशन दे दूंगा. नंबर वन, so you have roundabout cat para jumble, cat odd one out, cat para summary, cat reading comprehension, and then you have doubt solving. Roundabout 21 sessions are given to you, and this is purely cat level. This is purely cat का level of difficulty. यहाँ पे कुछ ऐसा बेसिक वगैरह हम नहीं करने वाले. जो कैट में आता है, जो कैट में आने के चांसेस है, जो कैट में आ चुका है, we will be talking and we will be solving only those questions, only those set of reading comprehensions. Now to move ahead, the first thing is that when you buy this program, right, there are certain things which are uploaded in your dashboard. जैसे पैराजम्बल के रूल्स हमने ऑलरेडी अपलोडेड करे हैं, पैराजम्बल के एक्चुअल कैट क्वेश्चंस मैंने ऑलरेडी अपलोडेड है. ये कैट क्वेश्चंस अगर मैं बात करूं तो राउंड अबाउट 17 से लेके तुम्हारे 19 तक के तुम्हारे पैराजम्बल के क्वेश्चंस है. एंड दिस आर ऑल टिट्टा लेवल क्वेश्चंस. टिट्टा मतलब टाइप इन द आंसर, जहां पे ऑप्शंस नहीं है. सो आई हैव लिटरली शोड यू दैट how you can actually crack TITA questions in less than a minute, or maybe sometimes you might take around about 1.5 minutes to solve this, but ये possible है, आप ये कर सकते हो. Right, now moving ahead, so if you have round about पैराजम्बल के rules आपके uploaded है, आपके पैराजम्बल के पुराने questions भी uploaded है. Then we have live lecture. तो ये दो lecture तो आपको recorded मिलेंगे, आप चालू कर सकते हो the moment you enroll with this. When you talk about live lecture, my live lecture will start from October 1st. So I expect you guys कि आप अक्टूबर 1st में जब हमारा लाइव लेक्चर चालू होगा उसके पहले I wanted to go through all the recorded sessions. I wanted to go through a little bit of strategy, कैसे सॉल्व करते हैं and all that. फिर उसके बाद हम कैट 2020 के जो एक्चुअल तीनों स्लॉट के जो पैराजम्बल के क्वेश्चंस है we will be doing that on October 1st. Then comes odd one out. Odd one out के रूल्स एंड odd one out का 17 से लेके 19 वाले क्वेश्चंस आर ऑलरेडी अपलोडेड इन द डैशबोर्ड. 2020 के जो ऑड वन आउट है वो हम लाइव करेंगे, उसका लाइव सेशन होगा अक्टूबर 2 को. सो पुराने जो कैट के क्वेश्चंस है वो अगर आप देखोगे दे आर इन द रिकॉर्डेड फॉर्मेट, बट जो 2020 के जो कैट के क्वेश्चंस है दे विल बी इन द लाइव फॉर्मेट. बिकॉज ये अगर आपने ये वर्कशॉप लास्ट ईयर करा होगा तो आपके लिए रिवीजन हो जाएगा. बिकॉज आई डू नॉट वांट टू टेक सेम क्वेश्चंस अगेन एंड गो एज अ लाइव लेक्चर, बिकॉज the content is itself is very well explanatory. तो आप आराम से इसको कर सकते हो. कैट 2020 के ऑड वन आउट हम लाइव लेक्चर में करेंगे. लाइक पैरासमरी के रूल्स एंड पैरासमरी के पुराने 17-19 वाले जो क्वेश्चंस है वो अपलोडेड है. ये पुराने लाइव लेक्चर्स है मेरे जो मैंने रिकॉर्ड भी करे हैं. तो यही लेक्चर्स हम आपको दे रहे हैं. ऐसा नहीं एकदम दिस इज नॉट अ रोबोटिक वीक जहां पे एक फैकल्टी रिकॉर्ड कर रहे हैं इट्स प्रीटी रोबोटिक वीक. इट्स नॉट लाइक दैट. ये मेरे पुराने लाइव लेक्चर्स है जो मैंने रिकॉर्ड करके यहाँ पे अपलोड करे हैं. एट पैरासमरी 2020 जितने भी पैरासमरी आए थे स्लॉट 1 2 3 2020 में वो हम 3 अक्टूबर को लाइव लेक्चर करेंगे. राइट, उसके बाद देन द एक्चुअल गेम चेंजर व्हिच इज नथिंग बट कैट का रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन. अगेन आपका जो कैट का जो स्ट्रैटेजी है which is there, that's uploaded. कुछ reading comprehensions भी uploaded है. The second one is something which I will be uploading again. I'll record it and then I'll upload. And इतने सारे जो sessions आपके होने वाले हैं they will be live sessions, right? तो ये प्रोग्राम हाइब्रिड में चलेगा. कुछ सेशंस कुछ आपको रिकॉर्डेड मतलब जो पुराने लाइव लेक्चर्स है उसकी रिकॉर्डिंग हम आपको अपलोड करके आपके डैशबोर्ड पे अवेलेबल करेंगे. आपको गो थ्रू करना है, अच्छे से आपको उसको सॉल्व करना है. फिर आप आओगे मेरे लाइव सेशन में जहां पे मोस्टली यू विल सिट डाउन विद द एक्चुअल डाउट्स इन योर माइंड. तो लेक्चर के साथ साथ आपका डाउट सॉल्विंग भी होगा. बट अगेन अगर आप मान लो अगर आपको टाइम नहीं मिलता है एंड यू जॉइंड ऑन द 1st October itself, I will still be doing a couple of things which I'll kind of revise these things little bit so that आपको थोड़ा सा रूल्स वगैरह के स्ट्रैटेजी के बारे में थोड़ा आइडिया मिले. So you are not losing on to anything. But if you look at 21 sessions are more than enough for anybody to actually go 90++. I am kind of committing you little bit on a lower end, थोड़ा under committed मैं रहना चाहता हूँ because
I don't want to kind of market it saying that 95, 99, blah blah blah. But हमारे जो last year के जो बच्चे, those who got into IIM Ahmedabad, Bangalore, Calcutta, got into IIM Indore, Lucknow, FMS, SPJs, they actually joined this kind of workshop which helped them to actually boost their score 95 plus plus. मेरे जो TWT आए थे इस साल, आपने देखे होंगे बहुत सारे TWT के बच्चों ने recommend करा था boosted workshop. So guys, if you want to join in, you can join in. You can, I mean, the link is given in the description. You can start buying the program and then go through the video step by step. इसमें मेरा mentorship भी आपको available होगा. You will be added to a WhatsApp group जहाँ पे we will help you. We will definitely help you, right? एटलीस्ट के हैंडआउट्स वगैरह सब आपको मिल जाएंगे, पर जो भी हम करेंगे कैट लेवल पे करेंगे. अगर आप इतना कर लेते हो, अगर आप अब आराम से अगर आप देखोगे राउंड अबाउट यू गोना हैव राउंड अबाउट 11 सेशंस विथ मी एज फार एज रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन इज कंसर्न. ये 11 सेशंस मोर देन इनफ है. वी आर नॉट लिविंग एनीथिंग आउट हियर इंक्लूडिंग स्ट्रैटेजी, क्वेश्चन सिलेक्शन, हाउ टू ऑप्टिमाइज योर स्कोर. आपका क्वेश्चन अटेम्प्ट करने का फंडा क्या होना चाहिए. अगर आप थोड़े से एवरेज हो या बिलो एवरेज हो, हाउ कैन यू बूस्ट योर स्कोर. गाइस लास्ट ईयर के बारे में अगर मैं बात करूं, 2020 में 26 क्वेश्चन आए थे. 26 में से अगर आप 11 क्वेश्चन करते हो, आपका डॉट 11 क्वेश्चन ज्यादा हो गया, 11 पे आपका 95 आया था. पर अगर मैं 10 क्वेश्चन के बारे में बात करूं, 10 क्वेश्चन पे आपका 93 परसेंटाइल बना था. ये 10 क्वेश्चन यहां से करना शॉर्ट पॉसिबल है. 8 क्वेश्चन वर्बल एबिलिटी के आए थे, प्लस हमारे ऊपर के जो 18 क्वेश्चन थे वो रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन के आए थे. 8 में से अगर आप मुझे राउंड अबाउट 6 क्वेश्चन यहाँ पे देते हो और 6 यहाँ पे देते हो, फिर भी 12 क्वेश्चन के साथ having let's say 90% accuracy, you are still close to 95 percentile. So I kind of want to be under committed as far as the results are concerned. डेफिनेटली आपने जब ये वर्कशॉप करोगे, ये वर्कशॉप आपको अवेलेबल होगा, ये आपको कैट तक अवेलेबल होगा. वर्कशॉप खत्म होने के बाद 7th इज द लास्ट डे. इसके बाद लाइव लेक्चर्स नहीं होंगे, बट थोड़ी बहुत हैंड होल्डिंग, थोड़ी बहुत मेंटरशिप मेरी चलेगी आपके लिए. ये कैट तक चलेगा. अक्टूबर 7 के बाद आपको बस मॉक्स में स्ट्रैटेजी यूज करनी है एंड यू विल सी एन इमेंस ग्रोथ इन योर मॉक्स ऑल्सो. मैं जितने इंपॉर्टेंट सेशंस है वो सब करने वाला हूं. जो एक्सपेक्टेड रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन मुझे लगते हैं जो IIM अहमदाबाद सॉर्ट ऑफ सेट कर सकता है, वो भी मैं इस वर्कशॉप में कवर करूंगा. सो गाइज, यू आस्क्ड फॉर इट and here I am with the VARC workshop. So we start from today and live lecture starts from 1st of October and goes till 7th October. So यहाँ पे आपके round about 21 sessions आपको मिलेंगे. इसकी प्राइस मेरे ख्याल से we have kept the price round about 2,999 मेरे ख्याल से. So this is the price including your GST and all. So guys, the link is given in the description. Most welcome. You have 60 days to CAT. See, if you practice this very well, you should be able to get a decent percentile. Now, again, 90 to 95% should be fine with this, right? So guys, that's it from my side. Take care of yourself. Bye-bye.